أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. إن الصفا والمروة من شعائر الله فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم. إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون. إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا فأولئك أتوب عليهم وأنا التواب الرحيم. إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار أولئك عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. صدق الله العظيم. محترم حضرات سامعین کرام حاضرین مسجد عزیزوں اور بزرگوں یہ قرآن مقدس کے دوسرے پارے کی سورہ بقرہ کی وہ آیتیں ہیں جن کا تعلق تیسرے رکوع سے ہے. دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ ان مقدس آیات کی روشنی میں صحیح اور سچی بات عرض کرنے کی توفیق نصیب فرمائے اور ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اے ایمان والو، صبر اور نماز سے سہارا حاصل کرو، مدد حاصل کرو. یقیناً اللہ تعالیٰ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے. قرآن کی ان آیت کا ما قبل سے کیا تعلق ہے اس سے پہلے تذکرہ تھا مسلمانوں کے قبلے کے بدلنے کا. پہلے مسلمانوں کا قبلہ نمازوں میں بیت المقدس رہا 17 مہینے، اور اس کے بعد حکم الہی ہوا فولوا وجوہکم شطر المسجد الحرام، نمازوں میں اپنا رخ مسجد حرام کی طرف کیا کرو. اس قبلے کے بدلنے پر مشرکین نے بھی اعتراض کیے اور اہل کتاب یعنی یہود و نصارہ نے بھی کیا اعتراض کیا. کیا اعتراض تھا؟ اسلام کی حقانیت پر، کہ اسلام سچا مذہب نہیں. معاذ اللہ، اگر سچا مذہب ہوتا تو اس میں کوئی تبدیلی نہیں ہوتی. جو بات پہلے دن ہوتی وہی بات آخری دن ہوتی. ان کا قبلہ ہی روز روز بدل رہا ہے. پہلے بیت المقدس ہوا اور پھر بیت اللہ ہو گیا. تو اس کا جواب دیا گیا. کیا جواب دیا گیا؟ یہ جو قبلے میں تبدیلی ہوئی ہے یہ اس لیے نہیں ہوئی جس کا سبب لا علمی ہو، جہالت ہو. ایک آدمی کو کوئی چیز پہلے سے معلوم نہیں ہوتی، وہ آدمی وہ کام کر دیتا ہے، پھر پتہ چلتا یہ بات ٹھیک نہیں ہے، وہ دوسرا کام کرتا.
تو اللہ نے جو 17 مہینے بیت المقدس پر رخ کرنے کا حکم دیا اور بعد میں حکم دیا بیت اللہ کی طرف، یہ لاعلمی کی وجہ سے نہیں تھا، یہ اللہ کا کمال علم ہے، اس کو پہلے سے علم تھا کہ پہلے ہم یہ حکم دیں گے اور بعد میں یہ حکم دیں گے. مقصد کیا تھا اس کا؟ اللہ نے بتایا تاکہ یہ سمجھو کہ معبود تمہارا قبلہ نہیں ہے، معبود جس کی تم عبادت کر رہے ہو، پوجا کر رہے ہو، وہ کیا ہے؟ قبلہ تھوڑی ہے، وہ کون ہے؟ کیا ہے وہ؟ بولو نا، اللہ کی ذات ہے، تمہارا معبود اللہ ہے، قبلہ تھوڑی ہے. تمہارا معبود نہ کبھی بدلا، نہ بدلا ہے، نہ کبھی بدلے گا. اور قبلے کو بدلنے میں حکمتیں ہیں، ان میں سے ایک بہت بڑی حکمت کیا ہے؟ امتحان تھا. دیکھیں، اس کے بدلنے کے بعد کون آدمی دین پر ثابت قدم رہتا ہے اور کون آدمی دین سے پھر جاتا ہے. چنانچہ جو لوگ دین کی حقیقت کو سمجھے ہوئے تھے، قبلے کے بدلنے سے ان کے اوپر کوئی فرق نہیں پڑا. کیوں؟ وہ کیا سمجھے؟ وہ دین کی حقیقت کیا ہے؟ اللہ کے حکموں کو ماننا، اس کا نام ہے دین. جب کہیں کہ مسجد حرام میں نماز پڑھو، تمہیں نماز ثواب ملے گا 1,00,000 نمازوں کے برابر، تو مسجد حرام میں نماز پڑھو. اور جب کہیں کہ 8 تاریخ کو مسجد حرام چھوڑ دو، مینا چلے جاؤ، جنگل میں جا کے نماز پڑھو، تو پھر یہ نہ سوچنا یہاں 1,00,000 کا ثواب ملتا ہے، جنگل میں تھوڑی ملے گا. وہاں 1,00,000 کا اگر مل رہا تھا تو کیوں مل رہا تھا؟ اللہ کے حکم پر تم عمل کر رہے تھے. لہذا جب اللہ کا حکم یہ ہے کہ اب مینا چلے جاؤ، تو اب ثواب کہاں ملے گا؟ مینا جانے میں ملے گا، حرم شریف میں رہنے میں نہیں ملے گا. عبادت ہے اللہ کے حکموں کو ماننا. جب اللہ کا حکم ہوا کہ بیت المقدس پر رخ کر کے نماز پڑھو، تو ادھر منہ کر کے نماز پڑھنا عبادت تھا. اور جب کہہ دیا کہ نہیں، اب بیت اللہ کی طرف منہ کر کے نماز پڑھو، تو جو واقعی دیندار تھے انہوں نے کہا ہمیں اس سے کیا مطلب ہے، ہم تو اللہ کے حکم کے پابند ہیں، جدھر وہ کہے گا ادھر منہ کرنا عبادت ہے. یہ دین کی حقیقت. پوری دنیا میں اکڑ کے چلنا حرام، منع. اسی کا حکم ہے، جب طواف کرنے آؤ تو پہلے 3 چکروں میں اکڑ کے چلو. اکڑ کے چلو گے پوری دنیا میں تو گنہگار ہو گئے، یہاں نہیں چلو گے تو گنہگار ہو گئے. کیوں؟ دنیا میں اگر اکڑ کے نہیں چلو گے تو اللہ کے حکم پر عمل ہوگا، ثواب ملے گا. یا اکڑ کے نہیں چلو گے تو اللہ کی نافرمانی ہوگی، لہذا بجائے ثواب کے گناہ ہوگا. تو دین کی حقیقت کیا ہے؟ اللہ اس کے رسول کے حکموں کو مان لینا. جس نے اس کو سمجھ لیا تو خانہ کعبہ کے تبدیلی سے، قبلے کے بدلنے سے اس کے اوپر کوئی فرق نہیں پڑا. لیکن جو دین کی حقیقت سے ناواقف تھے، وہ لوگوں کے بہکانے میں کیا ہوا؟ آ گئے. تو خانہ کعبہ قبلے کے بدلنے سے ایک تو اعتراض کیا لوگوں نے اسلام پر، اللہ نے پہلی آیتوں میں اس کا جواب دے دیا. دوسرے، خانہ کعبہ کے بدلنے پر، قبلے کے بدلنے پر جو اعتراض کیا، اللہ نے جواب بھی دے دیا. جواب دینے کے بعد بھی وہ ظالم اعتراض کرنے سے باز نہیں آئے. جب باز نہیں آئے تو اس سے مسلمانوں کو خوشی ہوئی یا غم ہوا؟ کیا ہوا؟ غم ہوا. خانہ کعبہ ہمارا قبلہ ہے، یہ اللہ کا حکم ہے، جواب بھی آ گیا. توریت میں بھی یہی لکھا ہے کہ پہلے اللہ کے نبی کے غلاموں کا قبلہ بیت المقدس ہوگا اور بعد میں خانہ کعبہ ہوگا. ان کی کتابوں میں بھی لکھا ہوا ہے، اللہ قرآن میں بھی جواب دے چکا ہے،
मगर ये जालिम है कि एतराज़ करने से बाज नहीं आते। इससे ईमान वालों को गम हुआ। अल्लाह ताला ने उस गम को दूर करने का नुस्खा बताया। उस गम को दूर करने का नुस्खा बताया इन आयात। एक तो वो गम, उसके अलावा दुनिया में जितने गम हैं जब जब ईमान वालों को पेश आए, उन गमों को दूर करने का अल्लाह ताला ने नुस्खा बताया। गम देने वाला कौन? अल्लाह। गम दूर करने वाला कौन? अल्लाह। उसी अल्लाह ने गम दूर करने का नुस्खा बताया। हम में से कौन आदमी ऐसा है जिसको गम नहीं होता? होता है कोई कभी जिसको गम ना हुआ हो? कोई है जो हो भाई? ज़रा हाथ उठाए देखे, कभी उसे गम ही नहीं हुआ है? बिछड़ने का गम, बीमारी का गम, रिश्तेदारों के मरने का गम, फेल होने का गम, कारोबार में नुकसान का गम, बेटी की तलाक़ का गम, औलाद के मरने का गम। दुनिया में गम ही गम है। ये दुनिया अल्लाह ने ऐसी बनाई है, यहाँ गम भी है और खुशी भी है। और एक दुनिया अल्लाह ने ऐसी बनाई जहाँ गम है, खुशी नहीं है। उस दुनिया का नाम क्या है? क्या नाम है? वो हंस रहे बता नहीं रहे। क्या नाम है? जहन्नम। और एक दुनिया अल्लाह ने ऐसी बनाई है जहाँ खुशी ही खुशी है, गम नाम की कोई चीज़ नहीं, उसका नाम है जन्नत। ये जो दुनिया अल्लाह ने बनाई है, यहाँ कोई गम से खाली नहीं, ना आम आदमी, ना ईमान वाला, ना गैर ईमान वाला, ना बुज़ुर्ग, ना सहाबा और ना अंबिया अलैहिस्सलाम, और हत्ता कि जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी गम पहुँचा नहीं पहुँचा। आपने तो फरमाया मुझे अल्लाह के रास्ते में इतना सताया गया, इतना किसी को नहीं सताया गया। हिजरत के 3 साल पहले, हिजरत से 3 साल पहले नबी करीम अलैहिस्सलाम की विलादत के साथ साथ गमों का सिलसिला शुरू है। आप की पैदाइश से पहले आपके वालिद हज़रत अब्दुल्ला का इंतकाल हो गया। आप जब तवल्लुद हुए तो आपकी परवरिश आपके दादा ने की, आपकी वालिदा ने की। अभी 2 साल गुजरे थे कि दादा का भी क्या हो गया? बोलो ना, क्या हुआ? अरे दादा का क्या हुआ? तो और क्या क्या हो गया? नहीं पता क्या हुआ। हुज़ूर पाक सल्लम के दादा अब्दुल मुत्तलिब का क्या हो गया? इंतकाल हो गया। वही परवरिश कर रहे थे तो ये सदमा। फिर 6 साल के बाद आपकी वालिदा का भी इंतकाल हो गया, 3रा सदमा। फिर हिजरत के 3 साल पहले आपके जो परवरिश करने वाले चचा थे, यानी हजरते, क्या नाम था उनका? अरे बोलो ना, नहीं मालूम। अल्लाह के नबी के चचा का नाम नहीं मालूम जिन्होंने परवरिश की? अबू तालिब, उनका भी इंतकाल हो गया। वो अगरचे ईमान नहीं लाए मगर आपकी परवरिश में, आपकी हिमायत में, आपकी हिफाजत में बहुत बड़ी पुश्त पनाह थे। वो बहुत बड़ा दखल था उनका।
حضرت ابو طالب، ابھی حضرت ابو طالب کا انتقال ہوا تھا، کئی صدمے ہو گئے؟ چار. ابو طالب کا انتقال ہو گیا، کئی صدمے ہوئے؟ چار. ابھی تین ہی دن گزرے تھے ابو طالب کے انتقال کے، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ مطہرہ ام المومنین تمام ایمان والوں کی ماں، جو عورتوں میں سب سے پہلے ایمان لائیں اور جن کے کان میں وحی ربانی کی آواز اور الفاظ اور کلمات سب سے پہلے پڑھے، وہ کون ہے؟ حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ عنہا. ان کا انتقال ہو گیا، ایک سال میں تین دن کے فرق کے ساتھ دو اتنے بڑے بڑے صدمے، اور ہونا بھی چاہیے تھا. حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ مطہرہ ہیں، اور آپ کی عمر تھی 25 سال اور ان کی عمر تھی 40 سال. دو مرتبہ بیوہ ہو چکی تھی، وہ بڑی مالدار خاتون تھی، طاہرہ ان کا لقب تھا، طاہرہ، طاہرہ پاک و صاف خاتون. بڑے بڑے مالدار لوگوں نے ان کو پیغام دیے مگر انہوں نے نکاح نہیں کی. اللہ تعالیٰ نے ان کو منتخب کیا تھا اپنے محبوب جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجیت کے لیے. آپ نے تجارتی مال ان کا لے کر کے گئے، اور پھر اس میں وہ خود مائل ہوئیں، راغب ہوئیں. صدیق اکبر رضی اللہ عنہ نے اس میں کوشش کی، اور حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہ سے نبی کریم علیہ السلام کا نکاح 25 سال کی عمر میں ہوا، اور ان کی عمر تھی 40 سال، دو مرتبہ بیوہ. 20 سال آپ کے ساتھ رہیں وہ، 20 سال. اور اس پورے عرصے میں نبی کریم علیہ السلام نے کسی دوسری بیوی سے نکاح نہیں کیا، اور بڑی قربانی ہے حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا کی، قدم قدم پہ انہوں نے نبی کریم علیہ السلام کا ساتھ دیا، آپ کو دلاسا دیا، آپ کو تسلی دی، آپ کی حوصلہ افزائی کی، آپ کے قدموں میں اپنا سارا مال ڈھیر کر دیا، اور آپ کو حق دے دیا آپ جہاں چاہیں خرچ کریں. نبوت سے پہلے آپ غار حرا میں، جبل نور میں، جو مکے میں پہاڑی ہے جہاں پہلی وحی نازل ہوئی، آپ وہاں تشریف لے جاتے تھے، کئی کئی دن آپ وہاں رہتے تھے، اللہ کی عبادت کرتے تھے. کیا عبادت کرتے تھے یہ تو حدیث میں تصریح نہیں ہے، محدثین لکھتے ہیں کہ آپ غار کی تنہائی میں بیٹھ کر غور و فکر کرتے تھے. یہ بت پرستی ہو رہی ہے تو حماقت کا کام ہے، سب سے الگ. ایک دن اتفاقاً تو جب آپ تشریف لے جاتے تھے تو کھانا کئی کئی دن کا کون باندھ کے دیتا تھا؟ حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہ. اتفاق سے ایک دن جبریل آ گئے، اور آنے کے بعد ان کے ہاتھ میں ریشم کا، سبز کلر کا، ہرے کلر کا ایک ٹکڑا تھا، اس پہ لکھی ہوئی تھی پہلی وحی کا، اقرا، پڑھیے آپ. تو آپ تو پڑھے لکھے تھے نہیں، آپ امی تھے، امی کے معنی جیسے ماں کے پیٹ سے پیدا ہوا ویسا ہی، اور ماں کے پیٹ سے آدمی پڑھا لکھا پیدا ہوتا، پروفیسر، ڈاکٹر، ہے کیسا ہوتا ہے؟ ان پڑھ ہوتا ہے. ان پڑھ ہونا، غیر پڑھا لکھا ہونا، یہ عیب ہے یا اچھی بات ہے؟ بولو. غیر پڑھا لکھا ہونا یعنی جاہل ہونا، یہ کیا ہے؟ عیب ہے. پوری دنیا کے لیے یہ عیب ہے، مگر یہ کمال ہے کس کے لیے؟ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے کمال ہے. آپ پڑھے لکھے نہیں تھے
मगर आपने दुनिया को वो इल्म अता किए जिससे सारे पढ़े लिखे लोग हैरत में मुब्तिला हो गए, ये आपका कमाल है नहीं। उम्मी थे आप लेकिन जिस दम जबान खोली दम भर में बेजबा थे सारे जबान वाले। इंजील में जबूर में आपकी जो सिफात पहले से लिखी हुई थी उन सिफात में से एक सिफत ये भी थी, यत्तबिउन रसूल नबीयल उम्मीयल लजी, वो इत्तिबा करेंगे ऐसे रसूल की ऐसे नबी की जो उम्मी होगा, उम्मी होगा, यानी आप किसी से लिखना पढ़ना नहीं सीखेंगे। तो उम्मी होना आम लोगों के लिए ये ऐब है, मगर मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए कमाल है। अगर आप पढ़े लिखे हुए होते तो लोग क्या कहते, पढ़े लिखे तो थे ही इसीलिए कुरान बना लिया है। जिसने कलम न पकड़ा हो, जिसने कभी शेर न कहा हो, जो किसी के आगे जिसने जानू अदब तह न किए हों और वो ऐसा कलाम सुनाए जिसमें पहले की खबरें और बाद की खबरें और फसाहत और बलागत से भरपूर हो, ये इस बात की दलील है आप अल्लाह के सच्चे रसूल हैं, वरना ये हो ही नहीं सकता। तो उम्मी होना ये आपके लिए क्या है, कमाल, और आम लोगों के लिए क्या है, जिहालत। हुवल्लज़ी बअसा फिल उम्मीयीन रसूला, अल्लाह की ज़ात वो है जिसने उम्मी लोगों में अपने पैगंबर को भेजा। अरब लोग ज़्यादातर गैर पढ़े लिखे, बहुत खाल खाल लोग पढ़े लिखे होते थे। पढ़े लिखे लोगों में कमाल पैदा करना ये भी कमाल की चीज़ है, लेकिन गैर पढ़े लिखे लोगों को बाकमाल बना देना ये उससे ज़्यादा अजीब चीज़ है। इसी तरीके से यूँ समझिए, बाज़ राफ़िज़ी ऐसे हैं वो कहते हैं उम्मी कहना आपकी तौहीन है, उनकी तो दुनिया ही अलग। क़ुरान में अल्लाह ने आपको उम्मी कहा, आसमानी किताबों में उनको उम्मी कहा, मगर वो क्या कहते हैं, ये तो नबी की तौहीन है, उनको उम्मी कहा जा रहा गैर पढ़ा लिखा। क़ुरान पर अगर ईमान हो तो आदमी के मुंह से ये बात निकल ही नहीं सकती, ये कभी एतराज़ कोई कर ही नहीं सकता। जैसे मुतकब्बिर, मुतकब्बिर किसे कहते, कहते बड़ा मुतकब्बिर है वो आदमी, तो अगर किसी के बारे में ये कहा जाए वो बड़ा मुतकब्बिर है तो ये उसकी तारीफ है या बुराई, बोलो भाई क्या है, बड़ा मुतकब्बिर है, अपने आप को पता नहीं क्या समझता है। मुतकब्बिर होना सारे लोगों के लिए ऐब है। मुतकब्बिर का मतलब क्या हुआ, बड़ा नहीं है मगर अपने आप को बड़ा समझता है। जो बड़ा ना हो अपने आप को बड़ा समझे तो क्या है, वो अहमक है। अरे है अहमक या नहीं, हर मुतकब्बिर आदमी क्या होता है, क्या होता है, अकलमंद, क्या होता है, अहमक होता है, पागल होता है। इसलिए कि उसके पास जो चीज़ नहीं है, बड़ा नहीं है, फिर भी अपने आप को जो बड़ा समझे तो क्या है, धोखे में मुब्तिला है, फरेब में मुब्तिला है, दौलत नहीं अपने आप को दौलतमंद समझ रहा है हिमाकत या नहीं। फिरौन मुतकब्बिर था, उसने अपने आप को बड़ा समझा और उसने क्या कहा, अना रब्बुकुमुल आला, मैं तुम्हारा सबसे बड़ा रब हूं। क्या वाकई था वो बड़ा रब, वो तो मोहताज था, तो उसने क्यों कहा अपने आप को रब, इसलिए कि वो बड़ा अकलमंद था। वो अगर वो अकलमंद होता तो खुदाई का दावा न करता, सीढ़ी था, सीढ़ी था, बर्दाश्त नहीं कर पाया वो। मिस्र की हुकूमत उसको मिल गई और वो उसके पैर जमीन पर नहीं रहे, क्या कहने लगा, अलई सली मुल्क मिस्र, क्या मिस्र की हुकूमत मेरे पास नहीं है। जो लोग कमजर्फ होते हैं जब उनको कोई ओहदा और मनसब मिल जाता है तो क्या होता है, उनकी शराफत जाहिर होती है, हैं, कमजरफी उनकी जाहिर होती है, चाहे जिस मकाम पे पहुंच जाएं, कमजरफ आदमी कमजरफी रहता है। अब उसकी हिमाकत देखिए, एक तरफ तो खुदाई का दावेदार है, दूसरी तरफ उसकी कौम ने उसको ये बताया, उसने ख्वाब देखा और ख्वाब में क्या देखा,
एक आग है जो बनी इसराइल की तरफ से निकली, बनी इसराइल के घरों से निकली। क्या निकला, क्या चीज़ आग निकली? कहाँ से? चूल्हे से। कहाँ से निकली? अरे कहाँ से निकली? बनी इसराइल से निकली, और वो फिरौन की कौम के पूरे घरों के अंदर दाखिल हो गई और सबको जला दिया उसने। वो बड़ा घबराया और उसने ख्वाब की ताबीर पूछी। नजूमियों ने बताया कि बनी इसराइल में एक बच्चा पैदा होगा जो तुम्हारी हुकूमत के खात्मे का सबब बन जाएगा। उसने कहा अच्छा ये बात है, तो न रहेगा बास न बजेगी बासुरी, बच्चे को पैदा ही नहीं होने देंगे। पहरे लगा दिए उसने, अल्लाह से लड़ाई की उसने, अल्लाह की तकदीर का अपनी तदबीर और स्कीम से उसने मुकाबला किया। और तदबीर और तकदीर में जब भी लड़ाई होती है तो कौन जीतता है? हैं? तदबीर जो बंदा करता है और तकदीर जो अल्लाह का फैसला होता है। अल्लाह के फैसले में और दुनिया के बादशाह और दुनिया के शहंशाह सब मिलकर अगर उसके ख़िलाफ़ तदबीर करें तो कौन जीतेगा? तकदीर। तदबीर नहीं, देख फानी वो तेरी तदबीर की मय्यत न हो। एक जनाजा जा रहा है दोष पर तकदीर के, तकदीर के कंधों पे जनाजा जा रहा है। ये जनाजा किसका है? तदबीर का जनाजा है, जो तुमने तदबीरें की थी, स्कीमें बनाई थी, मंसूबे बनाए थे, सब खाक में मिलकर रह गए। होता नहीं होता। अब उसने पहरे लगा दिए, जिस घर में बनी इसराइल के कोई बच्चा हो कत्ल कर दिया जाए, ताकि वो बच्चा ना पैदा होने पाए जो हमारी हुकूमत का खात्मा कर दे। है पागलपन या नहीं? 70,000 बच्चों को कत्ल कराया उस, कितने मासूम बच्चों का कातिल, हुकूमत का तख्ता हमारा उलटने ना पाए। फिर हिमाकत देखो, उसके वज़ीरों ने कहा यूं करेंगे तो मियां बनी इसराइल में सब ख़त्म हो जाएंगे, नौकरी कौन करेगा, तुम्हारा काम कौन करेगा, तुम्हारी बेगार कौन करेगा? हमारी कौम के लोग मुअज़्ज़ज़ लोग हैं, वो छोटे मोटे काम करते नहीं, इनकी कौम के लोग हमारा काम करते हैं। जब सबको मरवा दोगे तो काम हमारा कौन करेगा? कहले बात तो सही है, फिर ऐसा करते हैं एक साल बच्चों को कत्ल किया जाए और एक साल जिंदा रखा जाए। अब है पागलपन या नहीं है? जिस साल छोड़ देगा उसी साल पैदा हो गया तो? ये सब हिमाकतें हैं। अगर अहमक ना होता तो खुदाई का दावेदार न करता, मुतकब्बिर था। और हर मुतकब्बिर आदमी क्या होता है, क्या होता है भाई? अहमक। मुतकब्बिर के माने अपने आप को बड़ा समझना। दुनिया में कोई आदमी बड़ा है ही नहीं, सबके लिए मुतकब्बिर होना ऐब है, मगर अल्लाह के लिए मुतकब्बिर होना क्या है, ये कमाल है, ऐब नहीं है। क्यों? अगर बड़ा हो अपने आप को बड़ा समझे तो ये ऐब नहीं है, बादशाह हो अपने आप को बादशाह समझे तो ऐब नहीं है, फ़कीर अपने आप को बादशाह समझे ये ऐब है, भिखारी अपने आप को शहंशाह समझे तो ऐब है। तो हकीकत में अल्लाह ताला के अलावा जितने भी हैं सब क्या हैं? बड़े हैं खुदा के सामने ये छोटे? बोलो भाई, सब छोटे, कोई बड़ा नहीं। दुनिया में जितने बड़े बड़े हैं, हुए या हैं या होंगे, हकीकत में ये बड़े हैं नहीं। इनकी बड़ाई, इनकी बुजुर्गी अपनी ज़ाती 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 मतलब अपनी निजी नहीं है। जिस आदमी को भी बड़ाई मिली है, कमाल मिला है, हुस्न मिला है, इल्म मिला है, अमल मिला है, ये उसका अपना नहीं है, ये दिया हुआ है। किसका दिया हुआ है? अल्लाह का दिया हुआ है। तो हकीकत में तारीफ किसकी होना चाहिए? जिसने दिया है। अरे है ना, तारीफ उस खुदा की जिसने जहां बनाया, कैसी ज़मीन बनाई, क्या आसमां बनाया। चाहे औलिया अल्लाह हों, अंबिया हों और सहाबा हों, उलमा हों, फुजला हों, और इसी तरीके से बड़े बड़े लोग जितने भी दुनिया में हुए हैं, इनमें से हकीकत में कोई बड़ा नहीं है।
इनको बड़ा बनाया किसने? अल्लाह ने बनाया है। इसीलिए अगर आदमी को अल्लाह कुछ दे दे और देने के बाद वो अगर गुरूर करे तो क्या मतलब है? वो अहमक है। क्यों अहमक है? मियाँ अपनी ज़ाती चीज़ के ऊपर फ़ख्र करो। एक साहब गाड़ी किसी की मांग के लाए हैं और उसके बाद ऐंठ रहे हैं कि साहब हम जैसा कोई नहीं। तो उसने कहा भाई साहब वो गाड़ी मेरी वापस कर दिए, भरे मजमे में कह दिया। अब क्या रह गई इज्जत? जिसकी दी हुई चीज़ है वो जब चाहे वापस ले ले। वो एक साहब थे, उन्होंने अपने दोस्त से कहा भाई मेरा निकाह होने वाला है और मेरे पास शेरवानी नहीं है, तो मैं चाहता हूँ कि आप अपनी शेरवानी दे दीजिए एक दिन के लिए और मेरा निकाह हो जाए। और जिन साहब की शेरवानी थी उनको अपनी शेरवानी से मोहब्बत बहुत थी, बेइंतहा। अब वो इनकार तो नहीं कर पाए, भाई जिगरी दोस्त मांग रहा है, इनकार कैसे कर दें, मुरव्वत के ख़िलाफ़ है, मगर जान निकल कर रह गई। दे तो दी उन्होंने शेरवानी। अब जब निकाह की महफिल मुनाकिद हुई तो लोगों ने पूछा आ करके कि ये बताइए नौशा साहब कौन है? तो वो आदमी जिसकी शेरवानी थी उसने कहा नौशे मियाँ ये हैं मगर शेरवानी मेरी है। दूल्हा दूल्हा तो ये हैं मगर शेरवानी मेरी है। अब उनको बड़ा गुस्सा आया, भरी महफिल में जलील कर दिया तुमने, तुमने ये क्यों कहा शेरवानी मेरी है? करे भाई माफ़ कर दिया, आइंदा नहीं कहेंगे। थोड़ी देर के बाद कोई और आ गया, उसने कहा ये बताइए कि नौशा साहब कौन है, दूल्हा मियाँ कौन है? कहने लगे ये हैं दूल्हा मियाँ और शेरवानी भी इन्हीं की है। शेरवानी भी किसकी है? तला का। ये हैं दूल्हा मियाँ और शेरवानी भी इन्हीं की है। तो उनको बड़ा गुस्सा आया, पहले कहा था मेरी है और अब करें इन्हीं की है। कहें आप अजीब किस्म के आदमी हैं, शेरवानी का नाम क्यों लेते हैं? शेरवानी का नाम क्यों लेते हैं, जिक्र क्यों करते हैं? कहले बहुत अच्छा नहीं करूँगा। थोड़ी देर के बाद तीसरा आदमी आया, कहे नौशा मियाँ कौन है? कहले नौशा मियाँ ये हैं और शेरवानी का कोई जिक्र नहीं, शेरवानी का कोई जिक्र ही नहीं। देखा आपने उस जालिम ने कैसे कैसे उनको रुसवा किया? क्यों? शेरवानी उनकी जाती नहीं थी, मांगे किसी। तो किसी आदमी के अंदर चाहे जितना लायक और फायक और काबिल और अल्लामा और फहामा और बाकमाल हो, किसी का कमाल अपना जाती नहीं है, किसी की ज़िंदगी अपनी जाती नहीं है, ये सब खुदा की दी हुई है। अगर किसी के पास ज़िंदगी और हर कमाल जाती है वो अकेले किसका है? अल्लाह का है। इसलिए सबसे बड़ा कौन? अल्लाह। अगर अल्लाह अपने आप को बड़ा समझे तो ये ऐब नहीं, ये कमाल है। अल्लाह के नामों में से एक नाम क्या है बोलो? मुतकब्बिर। सुना नहीं? सूरह हश्र आखिरी रुकू। अल्लाह के बहुत सारे नाम हैं, उन नामों में से एक नाम क्या है? मुतकब्बिर। तो जिस तरीके से मुतकब्बिर क्या है? अल्लाह के लिए ऐब नहीं है, ऐसे ही मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए उम्मी होना भी कोई ऐब नहीं है, बाकी सब के लिए ऐब है। तो हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जिब्रील ने जब कहा कि इकरा पढ़िए आप, तो हुजूर पाक अलैहिस्सलाम ने जवाब में क्या कहा? लस्तु बिकारी व माना बिकारी, मैं पढ़ा हुआ नहीं हूँ, मैं कैसे पढ़ूँ? तो हज़रत जिब्रील ने बहुत ज़ोर से दबाया। बुखारी शरीफ की हदीस है, हत्ता बलगनी मिन्नी अलजोहद, हत्ता बलगनिया मिन्नी अलजोहद, यहाँ तक कि मुझे सख्त तकलीफ़ हुई। और जिब्रील ने छोड़ा का इकरा आप पढ़िए, तो आपने फरमा लस्तु बिकारी वमा आना बिकारी, मैं पढ़ा हुआ नहीं हूँ, कैसे मैं पढ़ूँ? फिर उन्होंने ज़ोर से दबाया, वगत्तनी गत्तन शदीदा, हज़रत जिब्रील ने मुझे बहुत तेज़ दबाया यहाँ तक कि मुझे तकलीफ़ होने लगी।
और फिर छोड़ा और कहा इकरा पढ़िए। फरमाते कि मैंने कहा कि मैं पढ़ा हुआ नहीं। तीसरी मरतबा उन्होंने फिर ज़ोरदार तरीके से दबाया और छोड़ा और कहा इकरा बिस्मि रब्बिकल लज़ी खलक खलकल इंसान मिन अलक इकरा व रब्बुकल अकरमुल लज़ी अल्लम बिल क़लम अल्लमल इंसान मा लम यालम। आप पढ़े हुए नहीं हैं लेकिन इकरा बिस्मि रब्बिकल लज़ी खलक उस अपने रब के नाम से पढ़िए जिसने पैदा किया। उसके नाम में बड़ा पावर है। किसको पैदा किया? पूरी कायनात को जिसने पैदा कर दिया है उस मालिक का नाम लेके पढ़िए जो कायनात को बना सकता है। वो बगैर पढ़े हुए आदमी को पढ़ा भी सकता है। फिर क्या कहा? खलकल इंसान मिन अलक उस रब के नाम से पढ़िए जिसने इंसान को पैदा किया जमे हुए खून से, खून की फुटकी से पैदा किया। जो खुदा इतने खूबसूरत इंसान को एक खून की फुटकी से बना सकता है वो बगैर पढ़े हुए आदमी को पढ़ा भी सकता है। इकरा व रब्बुकल अकरम पढ़िए, आपका रब बड़ा नवाजने वाला है। अल्लम बिल कलम जिसने कलम के ज़रिए से लोगों को इल्म दिया। व अल्लम अल इंसान मा लम यालम और इंसान को वो सिखाया जो इंसान जानता नहीं था। ये पहली वही है। अब वही नाजिल हुई, आप घर पे आए और आलम आपका क्या था? आप थर थर कपकपा रहे थे। बारे नबूवत, नबूवत का बोझ सर पे रखा गया, ये बहुत वजनी चीज़ है। और आपने घर पे आके क्या कहा पता आपको? जम्मिलूनी जम्मिलूनी इन्नी खशीत वाला नफसी। किससे कहा? हजरत खदीजा रजी अल्लाह अन्हा से कहा, मुझे चादर उढ़ाओ, मुझे कंबल उढ़ाओ, मुझे अपनी जान का अंदेशा है, मुझे अपनी जान का खौफ है। हजरत खदीजा का किरदार यहाँ सामने आया और उन्होंने कंबल से आपको छुपा दिया और उसके बाद तसल्ली दी आप। और क्या कहा? अजीब लफ्ज है हदीस में, बुखारी शरीफ की हदीस है, कल्ला हरगिज नहीं। आप कहते मुझे जान का खौफ है, आपकी जान नहीं जाएगी हरगिज नहीं। ला युख्ज़ीक अल्लाहु अबदा, अल्लाह आपको रुस्वा नहीं करेगा, अल्लाह आपको जलील नहीं करेगा। क्यों? आप दुनिया में वो काम करते हैं जो कोई नहीं करता। ऐसे काम करने वाले को अल्लाह ज़ाय कर दे ये नहीं हो सकता। वो काम क्या बताए? इन्नक लतसिलुर रहीम, आप रिश्तों को जोड़ते हैं। पूरी दुनिया रिश्तों को तोड़ती है, आप जोड़ते हैं। इन्नक लतसिलुर रहीम व तहमिलुल कल, जो बेसहारा लोग हैं जिनको कोई मुंह नहीं लगाता है, लोग लात मार दिया करते हैं, आप ऐसे बेसहारा लोगों को सहारा देते हैं, उनका बोझ उठाते हैं आप, ये तो कोई नहीं करता। व तकसिबुल मादूम, और जिसके पास कुछ नहीं होता, कल्लाश मुफलिस, आप उन लोगों को कारोबार से लगा देते हैं। और लोग किससे मिलते हैं? जिसके पास पैसा होता है। और पैसा ख़त्म, खेल ख़त्म। नज़र आते हैं सब खुश खुश कि जब तक चार पैसे हैं, और नहीं पूछेगा कोई मुफलिसी में आप कैसे हैं। मगर आपका मामला क्या है? तकसिबुल मादूम व तुकरी ज़ईफ, आप मेहमानों की मेहमान नवाजी करते। व तुईनु अला नवाई बिल हक, और मुसीबत ज़दा लोगों की मुसीबत में काम आते हैं आप। ये किसने बताई सीरत? ये सीरत है किसकी? हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और ये सीरत बयान कौन कर रहा है? बोलो भाई। हजरत खदीजा आपकी बीवी। शौहर की सीरत बीवी से ज़्यादा अच्छी तरीके से कोई नहीं जान सकता। इतना करीब से बीवी ने देखा होता है, इतने करीब से कोई नहीं देख पाता। बाहर तो आदमी अपने आप को छुपाकर, पर्दा डालकर लिए दिए रहता है और अपने आप को जाहिर नहीं होने देता है, मगर उसकी असलियत और हकीकत घर वालों से नहीं छुपती, घर वालों से नहीं छुपती। कैसे छुपाएगा वो? इसीलिए आपने फरमाया
تم میں کب بہترین آدمی وہ تھوڑی ہے دوست جس کی تعریف کریں، بہترین آدمی وہ جس کے گھر والے اس کی تعریف کریں۔ یہ سیرت کون بیان کر رہا ہے؟ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا۔ تھوڑی دیر یہاں پہ رک جائیے اور سوچئے کہ حضرت خدیجہ نے نبی کریم علیہ السلام کی جو تعریف کی، یہی تعریف، بالکل سیم یہی تعریف ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کی کی۔ کس نے؟ یا تو حضرت خدیجہ کر رہی، بیوی ہیں آپ کی، طاہرہ ہیں، ایمان والی ہیں، اور یہ تعریف ابو بکر صدیق کی کون کر رہا ہے؟ ایک کافر، ایک مشرکوں کا سردار، ابن الدغنہ۔ حضرت صدیق اکبر رضی اللہ عنہ نے جب حبشہ جانے کی اللہ کے نبی نے صحابہ کو اجازت دے دی، بھئی یہاں لوگ ستا رہے دین کی وجہ سے، جاؤ عیسائی ملک ہے وہاں چلے جاؤ، صحابہ گئے، صدیق اکبر بھی گئے۔ جیسے سامان لے کے نکلے تو باہر ایک کافروں کا سردار ملا، اس کا نام تھا ابن الدغنہ۔ کیا نام تھا؟ دغنہ نہیں، دغنہ، لوگ غلط پڑھتے ہیں، ابن الدغنہ۔ اس نے کہا ابو بکر کہاں جا رہے ہو؟ کہلے تمہاری قوم مجھے اللہ کی عبادت نہیں کرنے دے رہی، اور جہاں مالک کی عبادت پہ پابندی ہو وہاں ہم رہ کے کیا کریں گے؟ چلے جائیں گے دوسرے ملک میں، وہاں جا کے آزادی سے اللہ کا نام تو لیں گے۔ اب وہ کافر کیا کہہ رہا سنیے۔ کہنے لگا ابو بکر تم جیسا آدمی مکے سے نکال دیا جائے نہیں ہو سکتا، تم جیسا آدمی مدینے سے، مکے سے نہیں جا سکتا۔ کیوں؟ اِنَّكَ لَتَصِلُ الرَّحِمْ، تم رشتوں کو جوڑتے ہو، وَتَحْمِلُ الْكَلْ، بے سہاروں کے لیے سہارا بنتے ہو، وَتَكْسِبُ الْمَعْدُوم، اور جن کے پاس کچھ نہیں ہوتا ان کو کاروبار پہ لگا دیتے ہو، وَتُقْرِ الضَّعِيف، اور تم مہمانوں کی مہمان نوازی کرتے ہو، وَتُعِينُ عَلَى نَوَائِبِ الْحَقْ، اور مصیبت زدہ لوگوں کی کام آتے ہو۔ وہی سیم لفظ ہیں، کون سے؟ کون سے؟ جو حضرت خدیجہ نے بیان کیے۔ کس کی شان میں؟ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت بیان کی، اور وہی سیرت کون بیان کر رہا؟ اپنا نہیں، غیر، دشمن، کافر، کس کی بیان کر رہا ہے؟ ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کی بیان کر رہا ہے۔ اس سے کیا پتہ چلا؟ ابو بکر صدیق میں اور نبی کریم علیہ السلام میں زبردست اتحاد تھا، مزاج میں، شکل میں، صورت میں، کمالات میں، اوصاف میں حضرت صدیق اکبر عکس تھے۔ کس کے؟ حضور پاک علیہ السلام کی سیرت کا۔ جیسے کوئی آدمی جب شیشے کے سامنے کھڑا ہوتا ہے تو کیا ہوتا ہے؟ پوری تصویر نظر آتی۔ ایسے اللہ کے پیغمبر علیہ السلام کے جو کمالات ہیں ابو بکر صدیق کے اندر، وہ جھلک رہے ہیں، اور اپنوں کو تو دکھتے ہی تھے۔ کس کو دکھ رہے ہیں؟ کافروں کو بھی دکھ رہے ہیں، مشرکوں کو بھی دکھ رہے ہیں۔ پتہ یہ چلا کہ جو نبی کی سیرت ہے وہی صحابہ کی سیرت ہے، جو نبی کی سیرت ہے وہی صحابہ کی سیرت ہے۔ آئینہ بنا دیا تھا نبی کریم علیہ السلام نے ان کے دل کو، شیشہ، سارے کمالات نبی کے اس میں جھلک رہے ہیں حضرت صدیق اکبر رضی اللہ عنہ کی ذات گرامی میں۔ اسی کو کسی نے کہا ہے، وہ جن کو ہوتی نہیں ہے پرکھ نگینوں کی، وہ جن کو ہوتی نہیں ہے پرکھ نگینوں کی، وہ کوہ نور کی قیمت سمجھ نہیں سکتے، وہ کم نظر جو صحابہ کو کچھ نہیں سمجھے رسول پاک کی سیرت سمجھ نہیں سکتے۔ وہ ایک کتاب میں نے پڑھا تھا، چائنا اور جاپان دونوں ملکوں میں آپس میں مقابلہ ہوا، بڑے ماہر رہتے تھے وہاں کہ اپنے اپنے فن کا مظاہرہ کرو بھائی۔ تو جو لوگ چائنا کے تھے انہوں نے ایک دیوار پر اپنے نقش و نگار بیل بوٹے بنائے خوب، اور دوسری جو بیچ میں پردہ پڑا ہوا تھا اور دوسری طرف جو دیوار تھی اس پر جاپانی لوگ بنا رہے تھے اپنا کام۔ ان کو ان کا کام نہیں دکھتا تھا، ان کو ان کا کام نہیں دکھتا تھا۔ چائنیز لوگوں نے ریکارڈ توڑ دیا، رات دن کی محنت و جافشانی سے نہایت خوبصورت دیوار بنائی۔ تو بادشاہ آیا اور ان لوگوں نے کیا کیا،
जापानी लोगों ने क्या किया, ये भी अपने काम करते रहे। बादशाह आया, उसने कहा कि बस दिखाओ अपना फन, तो दिखाया तो उसने बड़ी तारीफ की, भाई बड़ा कमाल है तुम लोगों के अंदर, तुमने इतना बड़ा कारनामा अंजाम दिया। फिर जापानियों से कहा भाई तुम दिखाओ, तो उन्होंने कहा कि ये जो पर्दा बीच में पड़ा हुआ है इसको हटा दीजिए। जब पर्दा हटा तो जो कुछ चाइना के लोगों ने बनाया था वो जापानियों के जो दीवार थी उन्होंने शीशे की तरह दीवार को बना दिया था, सारे उसमें बेल बूटे सब उसमें नजर आने लगे। इतना साफ बना दिया, इतना मेहनत इनकी थी और उसको शीशे की तरह बना दिया, सारा कमाल इधर से उधर दिख रहा है। ये क्या है, ये शीशे का कमाल है, आईने का कमाल है। इसीलिए किसी ने कहा है ये जानते हैं हकीकत के जानने वाले, जहां में होगा ना अब सानिये उमर पैदा, अभी हुजूर नजर आए शीशे दिल में, जो कर लें आप भी सिद्दीक की नजर पैदा, सिद्दीक की नजर। तो गर्ज़े कि मैं अर्ज़ ये कर रहा था कि नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को तसल्ली किसने दी, हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह अन्हा ने। बात यहीं पे ख़त्म थोड़ी हुई, जब आपको सुकून मिल गया तो कहने आइए मेरे साथ चले और अपने चचाजाद भाई वरका इब्ने नौफल के पास ले गई। वो वरका इब्ने नौफल इंजील के माहिर थे, ईसाई बन गए थे और इंजील को इब्रानी जबान से अरबी जबान में मुंतकिल कर रहे थे, पढ़े लिखे आदमी थे। तो कहने लगी कि ज़रा भतीजे से पूछिए क्या हुआ। तो हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूरा वाकया जबल हिरा का सुनाया। वरका इब्ने नौफल ने जैसे ही सुना फौरन पुकार उठे, मुबारक हो अल्लाह ने आपको नबी बनाया, ये फरिश्ता वही है जो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के बाद वही लेकर के आता था, ये वही फरिश्ता है, अल्लाह ने आपको नबी बनाया है। और फिर वरका ने कहा, बुखारी शरीफ की हदीस है, उसने कहा कि काश कि मैं उस वक्त तक ज़िंदा रहता जब आपकी कौम आपको मक्के से बाहर क्या कर देगी, निकाल देगी। काश कि मैं उस वक्त ज़िंदा होता जब आपकी कौम आपके वतन वाले आपको मक्के से बाहर निकाल देंगे, अगर मैं उस वक्त ज़िंदा होता तो मैं आपकी भरपूर मदद करता। आपने जैसे ये कलमा सुना तो हदीस में आता है आपको एक शाक लगा, आप हैरत में डूब गए और आपने फौरन बतौर ताज्जुब के कहा अवा मुखरिजिया, अवा मुखरिजिया, क्या मेरी कौम मुझे बाहर निकाल देगी। यानी आप सोच नहीं सकते थे, क्यों, मेरी कौम जितना मुझे चाहती है इतना किसी को नहीं चाहती है, छोटा हो या बड़ा हो सब इज्जत करते हैं, एहतराम करते हैं, दिलों की धड़कन थे आप सब, आपको सादिक कहते थे, अमीन कहते थे। तो वरका इब्ने नौफल ने कहा जो नबी आया है उसके साथ उसकी कौम ने यही सलूक किया। हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह अन्हा ने आपको तसल्ली दी है, एक मौका था। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह अन्हा के इंतकाल के बाद आप बैठे हुए थे गमज़दा, तो हज़रत खदीजा की एक बहन थी, उनका नाम था हाला, क्या नाम था, किसका, हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह अन्हा की बहन, सगी बहन। तो हज़रत खदीजा के इंतकाल के बाद एक रोज़ आपके घर पे आई वो हाला, और उन्होंने सलाम किया होगा, बात की होगी, तो जैसे ही उनकी आवाज़ कान में पड़ी, उनकी आवाज़ हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह अन्हा की आवाज़ से मिलती, सगी बहन थी, तो आप चौंक पड़े एकदम से। क्यों चौंक पड़े, आपको ऐसा लगा जैसे हज़रत खदीजा आ गई। फिर आपने कहा हाला है, अच्छा अच्छा हाला है, इतनी मोहब्बत थी हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह अन्हा से। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह अन्हा फरमाती हैं आपने 11 निकाह फरमाए हैं, मगर जितना रश्क मुझे खदीजा पे आया इतना किसी पे नहीं आया। आप अक्सर उनका जिक्र करते थे,
کی سہیلیوں کے وہاں ہدیے و تحائف بھیجا کرتے تھے. حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہ کی سہیلیوں کے ہاں کہتی ہیں ایک روز میں نے کہا اے اللہ کے نبی آپ اس عورت کا ذکر کر رہے ہیں جو دو مرتبہ بیوہ ہو چکی تھی, بڑی عمر کی تھی, آپ اتنا یاد کرتے ہیں ان کو؟ آپ نے فرمایا عائشہ خدیجہ میری وہ بیوی ہے جس نے مایوسی کے زمانے میں مجھے سہارا دیا, اپنا مال میرے قدموں پہ ڈھیر کر کے اس میں تصرف کرنے کا حق دیا, قدم قدم پر اس نے میری تائید اور حمایت کی ہے, اور جتنی میری اولاد ہوئی ہے سب کی سب حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہ سے ہوئی. جتنے بیٹے جتنی بیٹیاں سوائے ایک بیٹے حضرت ابراہیم کے, یہ حضرت ماریہ قبطیہ سے پیدا ہوئے ہیں, ورنہ ساری اولاد چار بیٹیاں, ایک قول کے مطابق چار بیٹے, یہ سب کے سب کس سے پیدا ہوئے؟ حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہ سے. تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا حضرت ابو طالب کا انتقال ہوا اور تین دن کے بعد حضرت خدیجہ کا بھی انتقال ہوا. اللہ کے نبی کو کتنا غم ہوا. اس سال کو عام الحزن کہا گیا, عام عربی میں کہتے ہیں سال کو, کیا کہتے ہیں؟ عام. عام الفیل ہاتھی والا سال. یہ ہاتھی والا سال کون تھا؟ جس سال میں ابرہا کے ہاتھیوں کے لشکر کو پرندوں نے پتھر برسا کر کو ہلاک کیا تھا, اللہ نے خانہ کعبہ کی حفاظت کی تھی. اسی طریقے سے عام الحزن غم کا سال, یہ وہ سال کہلایا جس سال میں حضرت خدیجہ کے انتقال سے پہلے حضرت ابو طالب کا انتقال ہوا, اور پھر آپ کی شریک حیات رفیق زندگی ام المومنین حضرت خدیجہ کا بھی انتقال ہو گیا. تو صدمے, میں عرض یہ کر رہا تھا, صدمے اور غم سے کوئی خالی نہیں ہے. عام لوگ بھی, ایمان والے غیر ایمان والے, اولیاء اللہ بزرگان دین, حتیٰ کہ انبیاء علیہم السلام اور حتیٰ کہ سب سے بڑے پیغمبر جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی غم ہوا ہے, صدمہ ہوا ہے, آپ کو بھی تکلیف اور مشقت کا سامنا کرنا پڑا ہے. اللہ تعالیٰ نے جب ایمان والوں کا قبلہ بدلا, یاد کیجئے جب قبلہ بدلا تو یہودیوں نے اعتراض کیا, قرآن میں جواب آ گیا پھر بھی اعتراض کیا, تو ایمان والوں کا دل دکھا, غم ہوا ان کو. اللہ نے قرآن کی آیتیں نازل کر کے بتایا یہی غم نہیں, دنیا میں جب کبھی تمہیں غم ہو, جب کبھی غم ہو تو اس غم کو دور کرنے کا طریقہ اللہ نے قرآن میں ارشاد فرما دیا. غم دینے والا اللہ ہے اور غم کو دور کرنے والا اللہ ہے, کیسے تمہارا غم دور ہوگا؟ ایک نسخہ اللہ نے دیا. نسخہ کیا ہوتا ہے؟ ڈاکٹر جو لکھتا ہے, ٹیبلیٹ اس میں لکھی, اس نے کہا کہ یہ جو ہے صبح دوپہر شام, اور یہ صبح شام, اور یہ خالی سوتے وقت. اللہ نے جو نسخہ دیا اپنے ایمان والے بندوں کو, اس میں زیادہ چیزیں نہیں ہیں, زیادہ دواؤں سے بھی مریض کا دل خوش ہوتا ہے, گھبراتا ہے. اللہ نے نسخہ دیا, اس میں دو چیزیں صرف ہیں, اور نسخہ بڑا زبردست, یعنی اچوک ہے یہ. اچوک کا مطلب اچوک, کبھی خطا نہیں کرتا, یعنی تیر بالکل نشانے پہ بیٹھتا ہے. اگر واقعی ایمان والا اس پر عمل کر لے تو اس کا غم غلط ہو جائے گا. عجیب ہے وہ نسخہ. کیا ہے نسخہ؟ سنیے. اللہ فرماتا یا ایھا الذین آمنوا, اے ایمان والو. صرف نبی کو خطاب نہیں کیا, صرف صحابہ کو خطاب نہیں کیا, قرآن سارے عالم کے لیے ہے, قیامت تک کی رہنمائی کے لیے ہے. اے ایمان والو, استعینوا, مدد حاصل کرو. غمزدہ ہو نا تم, دل ٹوٹے ہوئے ہیں, صدمے سے دو چار ہو, مدد حاصل کرو. کس کی مدد؟ اللہ کی مدد.
अल्लाह अगर मदद करे तो कोई गम गम नहीं रहता, कोई परेशानी परेशानी नहीं रहती, कोई मुश्किल मुश्किल नहीं रहती। अल्लाह फरमाता मुझसे तुम्हें मदद हासिल करना है तो हम तरीक़ा तुम्हें बताते हैं, किस तरह फरियाद करते हैं बता दो कायदा। अय असीरान कफ़त में नौ गिरफ्तारों में हूँ, कैसे दरख्वास्त दी जाती है, कैसे बात कही जाती है, हमें तो पता नहीं है, हमें सिखा दीजिए। अल्लाह का करम देखो, अल्लाह का रहम देखो, उसने गम दिया और गम को दूर करने का सलीका और नुस्खा उम्मत को अता फरमाया अपनी दायमी अबदी किताब में। और क्या नुस्खा है, ऐ ईमान वालों मदद हासिल करो सब्र और नमाज से, सब्र और नमाज से। क्यों, क्या हो जाएगा सब्र करने से, इन्नल्लाह मअस्साबिरीन, अल्लाह सब्र करने वालों के साथ है। और अल्लाह जिसके साथ हो तो पूरी दुनिया मिलकर के उसका बाल बेका नहीं कर सकती। अल्लाह की मदद मूसा अलैहिस्सलाम के साथ थी, फिरौन की पूरी हुकूमत 70,000 बच्चों का कत्लेआम करने के बावजूद मूसा अलैहिस्सलाम का बाल बेका नहीं कर सकी। अल्लाह के खलील को नमरूद की आग जला नहीं सकी। मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कत्ल का मंसूबा बनाने वाले और हिजरत की रात में आपके घर को घेरने वाले और इरादा करके तलवारें लिए हुए हैं आपको शहीद कर देंगे, अपने मकसद में कामयाब नहीं हुए हैं। फरमाया क्यों, अल्लाह की मदद थी। अल्लाह की मदद के बगैर कुछ नहीं होगा, अल्लाह की मदद मांगो। काहे में मदद मांगे, काहे में जब गम हो बस। दुकान कर रहे हैं आप तो मदद की ज़रूरत है या नहीं, अरे है। नौकरी कर रहे हैं तो अल्लाह की मदद की ज़रूरत है, मकान बना रहे हैं तो अल्लाह की मदद की ज़रूरत है, गाड़ी ख़रीद रहे हैं आप तो, शादी कर रहे हैं आप, बच्चों की परवरिश कर रहे हैं, मुलाजिमत का मसला है, कारोबार का मसला है, और घर में सुकून का मसला है, बीमारियों का मसला है, टेंशन है, डिप्रेशन है, हर आदमी को ज़रूरत है मदद की नहीं है। अल्लाह ने ये नहीं बताया ख़ास चीज़ में मदद हासिल करो, वह क्या, अल्लाह से मदद हासिल करो। हर चीज़ में अल्लाह की मदद की ज़रूरत है, हर चीज़ में अल्लाह की मदद हासिल करो। लेकिन मदद अल्लाह की मिलेगी कैसे, कैसे मिलेगी, दो चीज़ें बताई कौन कौन, सब्र और नमाज। अब सब्र से मदद मिलेगी, कहा सब्र अगर करेंगे तो गम जो है वो क्या होगा, अगर रोए होएंगे तो गम हल्का हो जाएगा, और सब्र करेंगे तो गम अंदर ही रह जाएगा, तब तो और तकलीफ़ होगी है। अरे होता है, नहीं होता है, अगर खामोश रहता हूँ तो दम घुटता है सीने में, अगर फरियाद करता हूँ कलेजा मुँह को आता है, कभी खामोश रहता हूँ कभी फरियाद करता हूँ, इलाही किस मुसीबत में मोहब्बत ने फंसाया है। तो अल्लाह तो कह रहा सब्र से मदद हासिल करो, कहा सब्र का ये मतलब नहीं है कोई आदमी किसी के वहाँ सदमा हुआ, सख्त चोट लगी, कहा खबरदार आँख से आंसू न टपके, शरीयत में ये पाबंदी नहीं है, बेटा है आंखों के सामने तड़प रहा है, जान निकल रही है, खबरदार आंख से आंसू न टपके, शरीयत में ये पाबंदी नहीं है, पाबंदी नहीं है कि आंसू न टपके। हाँ आपे से बाहर ना हो, अल्लाह को नाराज करने वाले कलिमात ना कहो, आंखों से आंसू का बह जाना ये सब्र के खिलाफ बोलो नहीं है। क्यों, पूरी दुनिया और कायनात में बड़े सब्र करने वाले गुजरे हैं, बड़े बड़े, लेकिन उनमें सैयदुस्साबिरीन सबसे बड़े सब्र करने वाले कौन हैं, जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। चारों बेटों का इंतकाल आपकी मुबारक ज़िंदगी में, तीन बेटियों का इंतकाल आपकी मुबारक ज़िंदगी, दो बीवियों का इंतकाल आपकी मुबारक ज़िंदगी में, हज़रत खदीजा और हज़रत ज़ैनब, आपके चचा हज़रत हमज़ा की शहादत, हज़रत सुमैया की शहादत,
حضرت جعفر کی شہادت، اور آپ سب سے بڑے رحمت والے تھے، رحمت للعالمین تھے. جتنا نرم دل کا آدمی ہوتا ہے اتنی تکلیف ہوتی نہیں ہوتی. آپ نے صبر کیا اور صبر کر کے دکھایا. آپ نے حضرت عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ عنہ صحابی ہیں، اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بچے عبد الرحمن، یہ ایک جگہ دودھ پیتے تھے، زیادہ بڑی عمر نہیں ہوئی تھی، بیمار ہو گئے، تو آپ گئے اور وہاں ان کا انتقال ہو گیا. تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جب حضرت ابراہیم کو گود میں لیا تو آپ کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے، اور آپ نے فرمایا العین تدمع، آنکھیں آنسو بہا رہی ہیں، والقلب يحزن، اور دل غمزدہ ہے، وَإِنَّا بِفِرَاقِكَ يَا إِبْرَاهِيمُ لَمَحْزُونُونَ، اور ابراہیم ہم تمہاری جدائی سے غمزدہ ہیں. جب آپ کی آنکھوں سے آنسو بہتے ہوئے صحابہ نے دیکھے تو فوراً کہا ما هذا یا رسول اللہ، حضور یہ کیا ہے؟ اللہ تو کہہ رہا صبر اور نماز سے مدد حاصل کرو، اللہ کی مدد صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے، یہ کیا ہے کہ آپ کی آنکھوں سے آنسو بہ رہے ہیں؟ آپ نے فرمایا جب غم کی وجہ سے آنکھوں سے آنسو بہیں تو یہ من الرحمن، رحمان کی طرف سے، اللہ کی طرف سے ہے. غم میں اگر آنکھوں سے آنسو بہ جائیں تو کیا یہ اللہ کی طرف سے؟ اس پہ کوئی پکڑ نہیں، یہ تو فطری چیز ہے. آپ نے فرمایا وَمَهْمَا كَانَ مِنَ الْيَدِ أَوِ اللِّسَانِ، لیکن جب غم میں ہاتھ چلنے لگیں، ہاتھ کیسے چلتے ہیں؟ محرم میں نہیں دیکھا، ہاتھ چلنے لگے باقاعدہ میوزک کے ساتھ، سٹنگ کے ساتھ ہاتھ چل لے، واللسان، اور زبان چلنے لگے، ہاتھوں سے ماتم ہونے لگے اور زبان سے مرثیے پڑھے جانے لگے، آپ نے فرما فمن الشیطان، تو یہ کس کی طرف سے ہے؟ کس کی طرف سے؟ شیطان کی طرف سے. آنسو کا بہ جانا یہ صبر کے خلاف نہیں ہے، لیکن ہاتھ سے مارنا، گریبان پھاڑنا، منہ پہ تماچے مارنا، یہ سب صبر کے خلاف. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی رخت جگر، ہو گیا ٹائم کیا، اپنی لخت جگر حضرت فاطمہ زہرا رضی اللہ عنہا سے فرمایا تھا یا فاطمہ تو، اے فاطمہ، اذا انا متو، جب میرا انتقال ہو جائے، ساری بہنوں کو تو انتقال ہو گیا، حضرت فاطمہ زہرا کا انتقال آپ کے بعد ہوا، تو آپ نے اپنی لخت جگر نور نظر فاطمہ زہرا کو وصیت کی، اذا انا متو، جب میرا انتقال ہو جائے، فلا تخمشی علیہ شعرا، فلا تخمشی علیہ وجہا، تو میرے انتقال کی وجہ سے اپنا منہ نہ نوچنا، ولا تنشری علیہ شعرا، اور اپنے بالوں کو نہ بکھیرنا، ولا تنادی بالویل، اور ہائے وائے نہ کرنا، ولا تقیمی نائحتا، ولا تقیمی علیہ نائحا، اور میرے اوپر نوحے نوحے نہ پڑھنا. یہ نصیحت کی ہے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے لخت جگر کو، خود بھی آپ نے عمل کر کے دکھایا، اور اپنی اہل بیت کو، اپنے صحابہ کو، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے زبان سے بھی تلقین کی. آپ کی بڑی بیٹی حضرت زینب رضی اللہ عنہ کا جب انتقال ہوا تو نبی کی بیٹی سے پوری امت کو تعلق ہے یا نہیں؟ نبی مثل باپ کے ہیں، نبی کی بیویاں امت کی مائیں ہیں، نبی کی بیٹیاں بہنیں. تو خواتین آ گئیں آپ کے گھر پہ، اور اس کے بعد وہ رونے لگی، رونے لگی، تو آپ نے فرمایا ایاکن ونعیق الشیطان، شیطانی آوازیں نکالنے سے اپنے آپ کو روکو.
आवाज़ से रोना, बयान करना, इसको आपने शैतानी आवाज़ कहा, इसे रोको। हाँ, आंखों से अगर आंसू बह जाएं इस पे कोई पाबंदी नहीं है, सब्र के खिलाफ नहीं है, लेकिन हाथ ना चले, गरेबान ना फटे, गम का इजहार और मुजाहरा ना हो। क्या कहा? जब कोई आदमी का इंतकाल हो तो ताज़ियत करना क्या है? सुन्नत है। ताज़ियत जानते हैं? एक होता ताज़िया, एक होती ताज़ियत। ताज़िया जो है यही ताज़ियत है, मगर उल्टी ही चाल चलते हैं दीवान गाने इश्क हैं। ताज़िया जो है ये अरबी ज़बान का लफ्ज़ है, ताज़ियत। जैसे हैया अला सलात, और जब रुक गए तो क्या कहे? हैया अला सलाह हैं, अकीमुस सलाता, और फिर रुक गए तो अकीमुस सलाह। ऐसे ताज़ियत और ताज़िया, ताज़ियत के माने क्या हैं? तसल्ली देना। ताज़िया के माने तसल्ली देना, पुरसा देना, दिलासा देना। यानी जब किसी के वहाँ मौत हो जाए, कोई सदमा हो जाए, तो सुन्नत ये है, ताज़िया हराम है और ताज़ियत सुन्नत है। घर पे जाओ और जाकर के गमज़दा आदमी के घर पे जाके तसल्ली दो, उसका हौसला बढ़ाओ। भाई हर चीज़ का एक वक्त मुकर्रर है और सबको जाना है। अल्लाह मालिक है, अल्लाह को हक हासिल है, जो चाहे करे, और अल्लाह जो करता है उसमें कोई ना कोई हिकमत होती है, हमें पता नहीं। में गम होता है, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, हम बिछड़ गए लेकिन एक दिन हम लोग भी वहीं जाएंगे जहां हमारे बुज़ुर्ग जा चुके हैं, वहां जाके हमसे मुलाकात हो जाएगी। तो ताज़ियत सुन्नत है, लेकिन लेकिन सिर्फ 3 दिन सुन्नत है। कितने दिन? 3 दिन। ये नहीं साहब कि हर साल 2.5 महीने तक हंगामा। ताज़िया तसल्ली देना, जिसका इंतकाल हो जाए उसके घर पे ताज़ा ताज़ा गम है अभी, तो 3 दिन तक ताज़ियत करना सुन्नत है। 3 दिन के बाद मकरू, 3 दिन के बाद मकरू। एक आदमी बाहर गया हुआ है, सऊदी अरब में है, रियाद में है, जद्दा में है, और उसको पता चला फुला के घर पे सदमा हो गया, इंतकाल हो गया, तो वो 3 दिन के बाद आया। कई दिन के बाद आया? बोलो भाई, कई दिन के बाद आया? अब वो ताज़ियत करने जाए या ना जाए? कहते चूंकि यहाँ मौजूद नहीं था, वो बाहर था, इसलिए वो जा करके एक हफ्ते के बाद भी अगर चला जाए और जा करके ताज़ियत के कलिमात कह दे तो कोई हर्ज नहीं है। लेकिन यही मौजूद है आप, और उसके बाद 3 दिन के बाद फिर आ गए आप, कल ने बड़ा गम हुआ है, मरहूम की बड़ी याद आ रही, कितना सन्नाटा लग रहा है घर पे। अब जब आदमी ये जाके फिर कहेगा 3 दिन के बाद, तो गम भुलाया जाएगा या गम ताज़ा होगा? क्या होगा? ताज़ा होगा। लियन्नहु युजद्दिदुल हुज़्न, 3 दिन के बाद अगर ताज़ियत करोगे तो क्या होगा? गम ताज़ा होगा। गम ताज़ा करने का नाम ताज़ियत नहीं है, ताज़ियत नाम है गम को हल्का करने का। लिहाजा 3 दिन। वो एक साहब थे, उन्होंने ताज़ियत कभी की नहीं थी, और इत्तेफाक से ताज़ियत करना पड़ी उनको। तो उन्होंने कहा कैसे करेंगे, तरीका तो आता नहीं, इसलिए तरीका भी सीख लेना चाहिए कैसे ताज़ियत की जाए। तो उन्होंने अखबार अखबार देखे, अखबार में ख़बरें आती, फुला का इंतकाल हुआ तो फुला ने उनके इंतकाल पे ये कहा और ये कहा और ये कहा, तो उसमें किसी बच्चे का इंतकाल, किसी बुज़ुर्ग का इंतकाल, किसी की बीवी का इंतकाल। अब हर एक की ताज़ियत बिल्कुल अलग अलग होती है, हर एक की ताज़ियत हर जगह एक ही चीज़ थोड़ी चलेगी, हर मरीज को एक ही दवा, मगर उनको तो तरीका पता नहीं था। अब उन्होंने क्या किया, अखबार में देख के सब याद कर लिया,
رٹ لیا اور مرحوم کے گھر پہ پہنچے اور اس کے بعد انہوں نے کہا کہ آپ کے والد کا انتقال ہو گیا. جیسے یہ کہا تو جو گھر والے تھے جن کے باپ کا انتقال ہوا تھا وہ ایک دم سے رو پڑے, اور جب رو پڑے تو ان کو جو کچھ یاد تھا سب بھول گئے. پھر انہوں نے کہا کہ آپ کے والد بڑی مشکل سے یاد کر کے وہ پھر رونے لگے, پھر بھول گئے. پھر ذہن پہ زور دیا تو کہنے لگے کہ مرحوم کی کیا عمر تھی, تو انہوں نے بتایا 95 سال. کتنی کئے سال؟ 95 سال. کلے مرحوم کے بدلا بھلا یہ کوئی مرنے کے دن تھے؟ یہ کوئی ابھی مرنے کے دن تھے؟ اور پھر انہوں نے ایک شعر پڑھا اور کہا کہ پھول تو دو دن بہارے جا فضا دکھلا گئے, پھول تو دو دن بہارے جا فضا دکھلا گئے, حسرت تو ان غنچوں پہ ہے جو بن کھلے مرجھا گئے. یعنی یہ شعر کسی بچے کی تعزیت پہ کسی نے پڑھا تھا اور پڑھ دیا انہوں نے, تو تعزیت کا مقصد فوت ہو گیا. پھر انہوں نے کہا کہ یہ بتائیے, وہ تو اسی طریقے سے تعزیت کا مقصد فوت ہوگا, اور اس طرح کے نامعلوم کتنے قصے اور لطیفے موجود, بجائے تسلی ہونے کے اور غم تازہ ہو جائے. تو اس میں انہوں نے یہ بھی پوچھا کہ یہ بھی پوچھا ان سے, کہنے لگے کہ باپ شادی کب کریں؟ تو انہوں نے کہا یہ کوئی موقع ہے شادی کی بات کرنے کا؟ کہا اس سے اچھا موقع کیا ہوگا. تو اس طرح کی باتوں سے بجائے تسلی ہونے کے اور غصہ آئے گا آدمی. تو تعزیت سنت ہے, اور شریعت کتنی, شریعت کا حکم کتنا عجیب ہے, یہ دیکھیے کتنی حسین ہے شریعت کہ 3 دن کے بعد تعزیت کرنا مکروہ ہے. کیوں مکروہ ہے؟ 3 دن کے بعد اگر تم یہ سلسلہ رہے گا تو وہ لوگ غم کو بھول نہیں پائیں گے, بلکہ غم ان کا تازہ رہے گا. شریعت چاہتی کہ غم کو بھلا دیا جائے, تسلی دی جائے. اور چاہے شوہر کا انتقال, چاہے باپ کا ہو, چاہے بھائی کا ہو, چاہے بیوی کا ہو, چاہے بیٹے کا ہو, چاہے داماد کا ہو, چاہے کسی بھی عزیز کا ہو, 3 دن سے زیادہ غم کو ظاہر کرنے کی اجازت شریعت میں نہیں ہے. بس 3 دن. اظہار غم کا مطلب کیا؟ کالے کپڑے پہن لیے جائے, اظہار غم کا یہ مطلب ہے. شریعت وہ ہے جو اللہ کے نبی نے کیا. آپ کے بچوں کا انتقال ہوا, آپ کی زوجہ مطہرہ کا انتقال ہوا, بیٹیوں کا انتقال ہوا, کبھی آپ نے کپڑے پہنے تھے؟ یہ خود شہید کربلا سیدنا حضرت حسین رضی اللہ عنہ نے پہنے تھے؟ کچھ نہیں. 3 دن تک اظہار غم, اور 3 دن کے بعد پھر اگرچہ آپ کو غم ہے لیکن پھر بھی غم کا اظہار مت کرو. ام المومنین, اللہ کے نبی نے نکاح کیے, کتنے نکاح کیے؟ 11. کیوں کیے تھے 11 نکاح؟ اسی لیے کیے تھے کہ نبی کی جو باہر کی زندگی ہے اس وہ بھی دین ہے, اور نبی کے گھر کے اندر کی جو زندگی ہے وہ بھی دین ہے. باہر کی زندگی کو امت تک پہنچانے والے بہت سارے صحابہ ہیں, ایسے گھر کی جو زندگی ہے, عورتوں کے جو مسائل ہیں, ان کو بھی امت تک پہنچانے کے لیے ایک جماعت ہونا چاہیے. اس لیے سب بیوہ ہے. انہی ازواج مطہرات میں سے آپ کی ایک زوجہ مطہرہ ہیں, ام المومنین ہیں, ان کا نام ہے حضرت ام حبیبہ رضی اللہ عنہا. کیا نام ہے؟ اور
नबी की बीवियां जो हैं उनके नाम हम लोगों को ज़बानी याद होना चाहिए। किसको को याद है ज़रा हाथ उठाओ भाई, हुजूर की बीवियों में से किसको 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 नाम याद है? सब 11 सुनेंगे सब। अब इतने लोगों की माँ है क्या इन्हीं लोगों की जिनको याद है नाम, बाकी लोगों की नहीं? अरे सबकी माँ है ना, तो अपनी माँ का नाम तो कम से कम मालूम होना चाहिए, नहीं होना चाहिए? अरे होना चाहिए नहीं होना चाहिए? ये कमी है हमारी, कोताही है। इस कोताही को दूर करेंगे अगले दर्स में इंशाल्लाह। नाम याद करके बताओ भाई, आएंगे ना? कोई मुश्किल नहीं है। और ये नाम ऐसे हैं जिनको याद करना सवाब। बीवी किसकी है? माँ है हमारी। उन अज़वाज मुतहरात में से एक आपकी ज़ौजे मुतहरा हैं, उनका नाम है हज़रत उम्मे हबीबा रज़ियल्लाहु अन्हा। ये बहन हैं हज़रत मुआविया रज़ियल्लाहु अन्हु की। किसकी? हज़रत मुआविया रज़ियल्लाहु अन्हु। और बेटी है हज़रत अबू सुफियान रज़ियल्लाहु अन्हु की। ये वही उम्मे हबीबा रज़ियल्लाहु अन्हा हैं जिनके वालिद ने कलमा बहुत बाद में पढ़ा और एक मर्तबा मदीने वो आ गए किसी काम से, अपनी बेटी के पास पहुँचे तो बिस्तर बिछा हुआ था, जैसे बाप को देखा हज़रत उम्मे हबीबा रज़ी अल्लाह अन्हा ने बिस्तर को समेट दिया, तह करके रख दिया। तो बाप को बड़ी हैरत हुई, इतना चाहने वाली बेटी मेरी, आज बेटियां बाप को देख के बिस्तर बिछाती हैं और इस मेरी बेटी ने मुझे देखकर बिस्तर क्या कर दिया, तय कर दिया, ऐसा क्यों? तो पूछ लिया हैरत को दूर करने के लिए, बेटी ये बता क्या ये बिस्तर मेरे लायक नहीं था या मैं इस बिस्तर के लायक नहीं था? तो जवाब दिया हज़रत उम्मे हबीबा रज़ी अल्लाह अन्हा ने, आप इस बिस्तर के लायक नहीं हैं, ये बिस्तर है मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का और आप नापाक हैं, ईमान वाले नहीं हैं, इस बिस्तर पर मैं आपको नहीं बिठा सकता। फिर वो ईमान लाए, उनका इंतकाल हो गया। किसका? हुजूर पाक अलैहिस्सलाम के ससुर हज़रत मुआविया रज़ी अल्लाह के वालिद और हज़रत उम्मुल मोमिनीन उम्मे हबीबा रज़ी अल्लाह अन्हा के वालिद हज़रत अबू सुफियान का इंतकाल हो गया। बाप थे, बहरहाल सदमा हुआ। जब 3 दिन गुजर गए तो उन्होंने खुशबू मंगाई। क्या मंगाई? खुशबू और सुरमा मंगाया और सुरमा आँखों में लगाया और खुशबू कपड़ों में लगाई। काहे के लिए? इसलिए कि नबी की बीवी हैं, नबी से जो कुछ सीखा है अपनी औलादों को सिखा दें, अमल करके दिखाएं कि किसी के भी इंतकाल पर 3 दिन से ज़्यादा सदमे का इजहार नहीं होना चाहिए। अगरचे मुझे खुशबू की ज़रूरत नहीं, सुरमे की ज़रूरत नहीं, लेकिन 3 दिन से ज़्यादा की इजाज़त नहीं है, इसलिए मैंने खुशबू लगाई है और मैंने सुरमा लगाया है ताकि उम्मत को पता चले कि 3 दिन से ज़्यादा सदमे का इजहार नहीं होना चाहिए, कोई भी हो। सिर्फ औरत के लिए हुक्म ये है उसके शौहर के इंतकाल पर कितने दिन, कितने दिन भाई? इद्दत कितने दिन होती है? 4 महीने 10 दिन, 14 4 महीने 10 दिन तक सोग करे औरत सिर्फ शौहर के वफात पर। यह वाजिब है, अगर नहीं करेंगे तो गुनहगार। मगर सोग करने का मतलब काले कपड़े पहने, ये थोड़ी है। गरेबान चाक करे, मातम करे, बैन करे, ये सब कुछ नहीं। क्या करे? का जीनत ना करे। जीनत का मतलब यानी जेवर ना पहने, खुशबू का इस्तेमाल ना करे, मेहंदी ना लगाए,
शोक कलर के कपड़े ना पहने, भाई यही काफ़ी। कितने दिन? 4 महीने 10 दिन। तो गर्ज़े की इस्लाम ने कहा है कि सब्र करो, और सब्र कैसे किया जाए? आँखों से आंसू का बह जाना बेख्तियारी तौर पर ये ममनू नहीं है, लेकिन ज़बरदस्ती आंसू निकालना है, निचोड़ना ज़बरदस्ती आँखों से, ये क्या है? इसकी इस्लाम में इजाज़त नहीं है। सब्र की तलकीन है, अस्सब्र इंद सदमतिल उला। और क्या कहा गया? सब्र कब करो मियाँ? जब चोट लगे उसी वक्त, और जब चोट लगती तो ताज़ा ज़ख्म होता है, और बाद में तो सब्र सबको आ ही जाता है, मगर ये कैसे लोग हैं, ये सब्र आने ही नहीं देना चाहते हैं। हुसैन अपनी शहादत पे सुरखरू हैं, मगर ये रोने वाले उन्हें बेकरार करते हैं। इस्लाम की तालीम के ख़िलाफ़, शोदाए करबला की तालीम के ख़िलाफ़, अहले बैत और सहाबा की तालीम के ख़िलाफ़ है। अल्लाह तो फरमाता, या अय्युहल लज़ीना आमनु इस्तईनु बिस्सब्र वस्सलात, ऐ ईमान वालों सब्र और नमाज से मदद हासिल करो। कुरान के सबसे बड़े मुफस्सिर कौन है? हज़रत अब्दुल्ला इब्ने भूल जाते हैं लगता है, दर्स है ये, यानी सबक याद होना चाहिए। अब्दुल्ला इब्ने अब्बास हुज़ूर पाक सल्लम के चचाजाद भाई जा रहे थे, रास्ते में उनको ख़बर मिली कि उनके सगे भाई हज़रत फ़ज़ल का इंतकाल हो गया। क्या हो गया? फ़ज़ल का इंतकाल हुआ। ये थे क़ुरान पे अमल करने वाले लोग। जैसे ख़बर मिली फ़ौरन सवारी से उतरे और 2 रकात नमाज पढ़ी, और उसके बाद कहा इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। ये था उनका कुरान की आयत पर अमल, सदमा हुआ है, अल्लाह कह रहा नमाज और सब्र से मदद हासिल करो, उन्होंने अमल करके दिखाया। क्या होगा इससे? फिर सब्र कहते किसको हैं? बदायूं छोटा सा लफ्ज़ है, लेकिन इसके मफहूम और माना के समझने में हमने गलती की है। सब्र कहते किसको हैं? इसकी तफसीलात इंशाअल्लाह फिर अर्ज की जाएगी, आज इतना ही। अल्लाह फरमाता, ए ईमान वालों मदद हासिल करो सब्र और नमाज से, और बेशक अल्लाह ताला सब्र करने वालों के साथ है। तांबे के वो बर्तन जो कभी इस्तेमाल नहीं होते हैं, उन पर ज़कात वाजिब है या नहीं? उन पर ज़कात तो वाजिब नहीं है, अलबत्ता उनकी कीमत को जोड़ लिया जाए तो क़ुरबानी वाजिब होगी, और सदक़े फ़ितर भी वाजिब होगा, ज़कात नहीं होगी। ज़कात सोने पर, चांदी पर, जेवर पर, या कैश रुपये पर, और ऐसी चीज़ जिसको बेचने के लिए ख़रीदा गया हो, ज़कात उसी पे होती है बस। इसी तरह वो भारी जोड़े जिनकी कीमत कई कई हज़ार होती है, कभी कभार इस्तेमाल होते हैं, क्या उनकी भी ज़कात देना चाहिए? उन पर भी ज़कात नहीं है, लेकिन उनकी कीमत का एतबार क़ुरबानी में होगा या नहीं होगा? होगा क़ुरबानी में, और सदक़े फ़ितर में उसका भी एतबार होगा। और क्या है भाई? मेरे 6 साल से सर में 6 साल से दर्द रहता है, अल्लाह ताला शिफा अता फरमाए। और 11 मरतबा अलहमद शरीफ अव्वल आखिर दुरूद शरीफ 11 मरतबा पढ़ के हाथ पे दम करके और सर पे मल लीजिए, या तेल पे दम करिए और तेल लगाइए, और पानी पे दम कीजिए, पानी पीजिए। रियासत भाई की बहन साबिरा की बहुत तबीयत ख़राब है, अल्लाह ताला उनके हाल पर रहम फरमाए और उनको शिफाए कामिला अता फरमाए, और उम्मत के तमाम मरीजों को शिफा अता फरमाए। अल्लाहुम्म सल्ली अला सय्यिदिना व अला आली सय्यिदिना। रब्बना आतिना फिद्दुनिया हसना व फिल आखिरति हसना व क़िना अज़ाबन्नार। ए अल्लाह, हम सब की हाज़िरी को अपनी रहमत से कबूल फरमा, ईमान कामिल अता फरमा, आमाल सालिहा की तौफीक अता फरमा, नफ्स शैतान के धोखे से, बुरे कामों से, बुरी बातों से अल्लाह एक एक उम्मती की हिफाजत फरमा, रहमत वाले, मगफरत वाले, रज़ा वाले काम करने की तौफीक अता फरमा। ए अल्लाह, सब्र और नमाज का एहतमाम करने की हम सब को तौफीक अता फरमा। ए अल्लाह, शरीयत पर चलना हम सब के लिए आसान बना दे। ए अल्लाह, गुनाहों से बचना हम सब के लिए आसान फरमा दे।
जहाँ कहीं तेरे बंदे परीशा हाल गैब से मदद फरमा, जो बीमार हैं शिफा अता फरमा, इधर से कुरान को अपनी रहमत से कबूल फरमा, इसके फैज़ को घर घर के अंदर पहुँचा दे। ऐ अल्लाह जो आए हैं उनको अपनी रहमत से नवाज दे, जो नहीं आए उनको हाज़िरी की तौफीक अता फरमा। जिन्होंने दुआओं के लिए कहा या उनका हम पर हक़ है या वो उम्मीद रखते हैं, अल्लाह उन सब के नेक मकासद में कामयाबी नसीब फरमा। ऐ अल्लाह हम सबको इस्लाम पर ज़िंदा रख, ईमान पर मौत दे, ईमान वालों के साथ हश्र फरमा। आमीन या रब्बल आलमीन। व सल्लल्लाहु अला नबी करीम बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन।